हेलो फ्रेंड्स, आयुर्वेदिक टिप्स चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज हम जानेंगे बादाम के बारे में और इससे जुड़ी टॉप 10 हेल्थ सीक्रेट्स के बारे में। बादाम को इंग्लिश में आलमंड बोला जाता है। बादाम एक मेवा है जो प्रोटीन से भरपूर है। बादाम गिरी होती छोटी है पर इसके फ़ायदे बहुत बड़े बड़े हैं। बादाम के कई टाइप्स हैं, जैसे मामरा गिरी, गुरबंदी गिरी, अमेरिका से आने वाली कैलिफोर्निया बादाम गिरी, स्पेन से आने वाली स्पेनिश बादाम गिरी। वैसे तो सभी बादाम गिरी फ़ायदेमंद हैं, पर मामरा गिरी इन सब में बेस्ट है। बादाम में कई विटामिन्स और मिनरल्स होते हैं। 100 ग्राम बादाम में 127% विटामिन ई होता है, 48% फाइबर, 42% प्रोटीन होता है। इसके अलावा बादाम में मैग्नीशियम, आयरन, कैल्शियम, पोटेशियम भी होता है। बादाम में विटामिन बी भी अच्छी क्वांटिटी में होता है, जैसे बायोटीन, राइबोफ्लेविन, नायसिन। ये सब हमारी बॉडी हेल्थ में फ़ायदेमंद हैं। बादाम जब भी खाएं पूरा अच्छे से चबा चबा कर ही खाएं। इसे चबाकर खाने से इसके सभी विटामिन्स और मिनरल्स हमें मिल जाते हैं। आइए अब जानते हैं क्या है बादाम खाने के टॉप 10 बेनिफिट्स। नंबर 1, बादाम हमारे दिल को सेहतमंद बनाए रखता है। रिसर्च में पता चला है कि रोज़ बादाम खाने वाले लोगों में हार्ट प्रॉब्लम्स का खतरा 50% तक कम होता है। बादाम में मौजूद विटामिन ई एंटीऑक्सीडेंट का काम करता है। ये हार्ट प्रॉब्लम्स को दूर रखने में और हार्ट को सुरक्षित रखने में मदद करता है। नंबर 2, याददाश्त को अच्छा बनाए रखने के लिए बादाम को ही बेस्ट माना जाता है। तभी जब हम कुछ भूल जाते हैं तो हमें बादाम खाने की सलाह दी जाती है। बादाम खाने से अल्जाइमर जैसी ब्रेन प्रॉब्लम्स से भी बचा जा सकता है। रोज़ सुबह 5 बादाम भिगोकर खाने से दिमाग शार्प होता है। नंबर 3, बादाम का तेल एक बहुत ही अच्छा मॉइस्चराइज़र है। इसमें विटामिन ई है जो स्किन को सॉफ्ट, स्मूथ और एक्ने और पिंपल फ्री रखता है। ये स्किन में ग्लो लाता है। छोटे बच्चों की मालिश के लिए भी बादाम तेल का इस्तेमाल किया जाता है, जिससे उनकी हड्डियां स्ट्रॉन्ग बनती हैं। नंबर 4, बादाम में सोडियम बहुत कम होता है और पोटेशियम की क्वांटिटी काफ़ी होती है। इससे हमारे शरीर में ब्लड सर्कुलेशन प्रॉपर होता है। ब्लड सर्कुलेशन प्रॉपर रहने से हमारे हर बॉडी पार्ट तक ऑक्सीजन पहुंचती है और टॉक्सिन्स कम हो जाते हैं। नंबर 5, बादाम में कैल्शियम भरपूर मात्रा में होता है। कैल्शियम हमारी बोन्स के लिए और हमारे टीथ के लिए ज़रूरी है। इसलिए बादाम खाने वाले लोगों को बोन प्रॉब्लम्स जैसे कि ऑस्टियोपोरोसिस जैसी प्रॉब्लम्स होने का खतरा कम हो जाता है। नंबर 6, बादाम में मौजूद विटामिन्स, मिनरल्स ब्लड शुगर लेवल को कंट्रोल रखते हैं। रेगुलर बादाम खाने से ब्लड शुगर मेंटेन रहती है और इंसुलिन लेवल्स कम हो जाते हैं। इस तरह डायबिटीज़ में बादाम फ़ायदेमंद है। नंबर 7, बादाम में फ़ाइबर अधिक होता है। फ़ाइबर हमारे डाइजेशन सिस्टम को स्ट्रॉन्ग बनाता है। डाइजेशन के ठीक रहने से कोलन कैंसर होने का रिस्क भी कम हो जाता है। नंबर 8, बादाम में ज़ीरो कोलेस्ट्रॉल होता है। इसे आप रोस्ट करके या ऐसे ही एज अ स्नैक ले सकते हैं। ये एक हेल्दी नट है जिससे आपका बैड कोलेस्ट्रॉल कम होता है। नंबर 9, बादाम का तेल सभी हेयर प्रॉब्लम्स जैसे कि बालों का गिरना, डैंड्रफ, बालों का सफ़ेद होना, इन सब में फ़ायदेमंद है। ये बालों को जड़ों से मजबूत बनाने का काम करता है और साथ ही उन्हें चमकदार और घना बनाता है। नंबर 10, हेल्दी रहने के लिए रोज़ बादाम खाएं। बादाम में प्रोटीन, विटामिन्स, मिनरल्स, फैट अच्छी क्वांटिटी में होते हैं जो हमारी बॉडी को फिट रखते हैं। इसमें फैटी एसिड्स और मोनोसैचुरेटेड फैट होते हैं जो वेट लूज़ करने में भी हेल्प करते हैं। रोज़ 10 से 12 बादाम खाने से आप बिल्कुल फिट, फ्रेश और एक्टिव रहेंगे। तो फ्रेंड्स, ये थे बादाम खाने के टॉप 10 हेल्थ सीक्रेट्स। आप भी रोज़ बादाम खाएं और खिलाएं।
आपको ये वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और अगर आपका कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में प्लीज़ कमेंट करें। इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि हेल्थ रिलेटेड वीडियोस आप तक टाइम से आती रहें। थैंक यू फ्रेंड्स।